दोस्तों SDLG का जो मोटर ग्रेडर है उसमें एक कंप्लेंट था कि टेंडम में से आवाज़ आ रहा है ऑपरेशन करने के टाइम। तो टेंडम को चेक किया हमने। टेंडम के बाद जो डिफरेंशियल रहता है उसको हमने खोला। उसको खोलने के बाद उसका इंस्पेक्शन किया कि उसमें अपने को कुछ प्रॉब्लम मिलता है कि नहीं मिलता है। ठीक है जी। तो जैसे हमने उसको डिसमेंटल किया तो वहाँ पर हमको जो आवाज़ आ रहा था उसका जो कारण मिला। अभी आपको दिखाता हूँ, देखिए। अभी आप फ़ोटोज़ में देख सकते हैं जैसे हमने उसको डिसअसेंबल किया तो यहाँ पे जो कैरियर है, कैरियर में रहता है प्लानिटरी गियर। ये आप देख सकते हैं। यहाँ पर इसका जो बेरिंग है ना, ये ख़राब हो गया था, मतलब टूट गए थे बेरिंग उसके अंदर से। तो उसके टूटने की वजह से गियर जो है ऐसे घूम रहे थे और उसके अंदर वियर टियर भी हो रहा था। तो उसकी वजह से मेटल पार्टिकल थे तो बाकी कंपोनेंट भी डैमेज हो गए।